वालेकुम। आज हम बात करेंगे डीफ्रीज़र के बारे में। डीफ्रीज़र का ये कंप्रेसर है, ये इसकी फ़ैन मोटर है, कंडेंसर मोटर नॉर्मली कहलाती है। ये इसका पीछे कंडेंसर है, ये इसकी कैपिलरी ट्यूब है, ये ड्रायर है, ये कंडेंसर आगे हो सकता है। आज हम इसका प्रेशर चेक कर रहे हैं। ये है गेज मैनिफोल्ड। अभी इसमें प्रेशर ज़ीरो का असल में ये चलाया गया है काफ़ी महीनों के बाद, कम से कम 1 साल बाद चलाया गया। इसमें भी स्टैंडिंग प्रेशर, रनिंग प्रेशर ज़ीरो का है, सक्शन प्रेशर शो कर रहा है। अभी हम इसको थोड़ा देर चलने देंगे क्योंकि काफ़ी वक्त बंद पड़ा रहा है। तो उसके बाद अब इसका ये हो गया। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि इसमें गैस नहीं है। असल में काफ़ी अर्से बाद चलाने पर यह फ़र्क आता है, लेकिन इंशाल्लाह थोड़ी देर चलाएंगे तो सही हो जाएगा। बाकी हमेशा कनेक्शन जो हैं वो फ्रिज हो, डिफ्रीज़र हो, एयर कंडीशनर हो या कोई भी आपकी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस हो, उसका कनेक्शन पीछे से बिल्कुल फिक्स्ड होना चाहिए। कोशिश करेंगे 3 पिन प्लग इस्तेमाल करेंगे, उसमें लूजिंग की चांस नहीं रहता। दूसरा, ये कम से कम हफ्ते में एक दफ़ा या महीने में एक दफ़ा ब्लोअर ज़रूर मारें, क्योंकि ये बहुत कंजस्टेड जगह होती है डिफ्रीज़र में। तो यहाँ पर इतनी मतलब कि एयर नहीं जाती, ज़रा मिट्टी जाती रहती है। तो कोशिश करें कि आप इसको साफ़ रखें। और ये इसका थर्मोस्टेट है, ठीक है, रनिंग कंडीशन में इस टाइम। ये इसके और ये इसका इंटरनल हिस्सा है, डिफ्रीज़र का इंटरनल पोर्शन। काफ़ी पुराना डिफ्रीज़र है, लेकिन ये कि चल रहा है। लीकेज अभी तक इसमें नहीं हुआ। जो रिपेयर पहले हो चुका है वही है, अभी तक इसमें प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी पुरानी बॉडी, सिस्टम काफ़ी पुराना है इसका। तो बहुत इजी सिस्टम है अगर आप समझें तो। ये कंप्रेसर ड्रायर की मैं बता चुका हूँ आपको। वो रिले लगी हुई है, रिले पे कवर नहीं दिया हुआ, जो कि सेफ्टी के बिल्कुल ख़िलाफ़ है ना। तारों को सही से टाई किया हुआ है, इनको टाई क्लिप से एक तरफ बांध देना चाहिए और उसके ऊपर एक इसका टर्मिनल कवर मिलता है वो लगाना चाहिए। काफ़ी लगता है कि ब्लोअर लगता है किसी ने मारा ही नहीं है। इस पर होनी चाहिए सफाई। जब भी डिफ्रीज़र फ्रिज कभी कोई चीज़ बंद करें, कम से कम आधा घंटा सेफ्टी के लिए रुकें, क्योंकि इस पर रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर होते हैं, कभी भी एकदम रीस्टार्ट नहीं लेते। तो ये कोशिश किया करें। तो अभी ये माइनर सा इसका प्रेशर उठा है। इंशाल्लाह अभी इसको घंटा का चलाएंगे दोबारा, ताकि रनिंग कंडीशन में रहे। जब भी डिफ्रीज़र को बंद करें तो परमानेंट बंद ना किया करें, कम से कम महीने में, हफ्ते में एक दफ़ा उसको रन किया करें, चलाया करें, ताकि वो रनिंग कंडीशन में रहे। तो आज के लिए इतना ही था। इंशाल्लाह इस जैसी और अच्छी वीडियो बना के मैं आपके लिए लाता रहूँगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को प्रेस करें, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। अल्लाह हाफ़िज़।